अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हुमा ख़ान। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग खैरियत से ही होंगे। और मैं एक रेसिपी शुरू करने जा रही हूँ। आज मैं बना रही हूँ चिकन कोरमा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने 1 किलोग्राम ये चिकन लिया है और हमने देसी घी लिया है, इसमें 250 ग्राम। इसको हमने गरम कर लिया है। और ये हमने 250 ग्राम प्याज ली है स्लाइस की हुई। सबसे पहले हम इसको फ्राई करेंगे। अब ये प्याज फ्राई हो चुकी है, इसको हम निकाल लेते हैं। घी में हम ये मखाने फ्राई कर लेंगे। इन मखानों को हम निकाल लेते हैं। अब हम इसमें घी में चिकन को डालेंगे। चिकन को हम इसमें गोल्डन होने तक भूनते रहेंगे। इसी में हम लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है हमने, ये 1 बड़ा टेबल स्पून, इसको ऐड कर देते हैं। इसको डालकर हम अच्छी तरह से भूनते रहेंगे। कम से कम 10 मिनट तक इसको भूनेंगे हम। अभी अच्छी तरह से गोल्डन कलर का हो गया है चिकन। ये हमने साबुत गरम मसाले लिए हैं, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, जावित्री और ये तेज़ पत्ते हैं थोड़े। इसको इसमें डाल देंगे। है 4 टीस्पून और ये लाल मिर्ची पाउडर है 2 टीस्पून। ये हल्दी पाउडर है 1 पिंच। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है 1 टीस्पून। ये नमक है जायके के मुताबिक। सभी मसालों को इसमें डाल देते हैं। थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड करेंगे, अच्छे से मिला लेंगे इसको। ये हमने 250 ग्राम दही लिया है, इसको भी हम इसी में ऐड कर देंगे। इसको फुल फ्लेम पर हम अभी थोड़ी देर तक पकाएंगे। हमने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, चिरौंजी है थोड़ा नारियल पाउडर है, ये खसखस है और ये मगज़ हैं, खरबूजे के बीज, थोड़े बादाम हैं, काजू हैं। ये सबका हम पेस्ट बनाएंगे और इसमें डालेंगे। थोड़े हम बादाम और काजू इसमें ऐड करेंगे। कोरमा अब बन रहा है। इसमें हम ये पेस्ट जो हमने बनाया था काजू, बादाम, चिरौंजी, खसखस वगैरह का, इसको हम इसी में ऐड कर देंगे। ये हमने प्याज जो फ्राई की थी, इसको हमने हाथ से बारीक बारीक पाउडर बना लिया है, इसको भी हम इसी में ऐड करेंगे। ये 1 टीस्पून हमने संदल पाउडर लिया है, इसको डालेंगे। ये हमने 100 ग्राम खोया लिया है, इसको भी इसी में ऐड कर देंगे।
एक टीस्पून हमने केवड़ा वाटर लिया है, इसको भी इसी में मिक्स कर देते हैं। ये अब कोरमा भुन गया है। थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे। जब तक ये स्लो फ्लेम पर पकता रहेगा। ये हमने कुछ गरम मसाले लिए हैं, 2 बड़ी इलायची, 6-7 छोटी इलायची, ज़ीरा, काली मिर्च, लौंग और ये जावित्री, दालचीनी और एक ये छोटा सा जायफल का टुकड़ा है। इसको हम पीस लेंगे और इसमें डालेंगे। ये कोरमा अभी थोड़ी देर और पकाएंगे हम। इसमें ये हमने गरम मसाला पाउडर पीस लिया है, इसको ऐड कर देते हैं। ये मखाने फ्राई किए थे वो भी इसी में ऐड करेंगे। कोरमा काफ़ी अच्छा भुन चुका है, बहुत अच्छी इसमें खुशबू आने लगी है। अब हम इसको स्लो फ्लेम पर 5 मिनट तक कवर करके पकाएंगे। आइए चेक कर लेते हैं, कोरमा तैयार हो चुका है। इसको हम डिश आउट करेंगे। नाज़रीन, ये कोरमा माशाल्लाह बहुत अच्छा तैयार हो चुका है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और नेक्स्ट मुलाकात होगी नई रेसिपी